कुछ किस्से मेरे हिस्से, कुछ मीठे कुछ बिखरे, और कहना जरूर होगा कि इन किस्सों में आप कई बार खुद को भी पाएंगे। और ये किस्सा है होली का। बिखरते हैं हर घर रंग होली की खुशियों के, और इन रंगों का कैफ भी खूब चढ़ता है। क्या प्यारी मदहोशी भरी नींद आती है रंग खेलने के बाद। और याद है मुझे उस साल की होली जो बीते कई सालों पहले होली है। उस होली में रंगों के साथ साथ भीगे थे ठंडाई की खुमारी में भी। होली के दिन पहली बार घर पर ठंडाई बनाने का प्लान किया, तो मैं, भाई और एक और भाई हमने घर पर ठंडाई बनाई। होली मिलन के लिए पापा के फ्रेंड अपनी फैमिली के साथ घर पर आए। बातों के बीच में सामने डाइनिंग टेबल पर रखी ठंडाई की बोतल को देखकर अंकल ने पूछा, क्या ठंडाई बनी है? लेकर आओ। और पापा ने कहा, हाँ जल्दी जाओ लेकर आओ। और इस बात पे मैं, भाई और एक और भाई एक दूसरे की शक्ल ऐसे देख रहे थे जैसे अंकल ने हमसे हमारी जायदाद मांग ली हो, क्योंकि हमने सिर्फ ठंडाई अपने लिए बनाई थी और पहली बार बनाई थी और बड़े चाव से बनाई थी। चाय, कॉफी, कोल्ड ड्रिंक कुछ नहीं चाहिए। ठंडाई की बोतल का डिब्बा दिखा तो ठंडाई चाहिए। कुछ इस तरह के विचारों के आदान प्रदान के साथ किचन तक का सफर तय किया गया। माफ करना अंकल, इस तरह का विचार तो आया था, लेकिन फिर पूरे मन से ठंडाई की क्वांटिटी बढ़ाई गई थी। 5 से 12 ग्लास बनाई गई थी और बड़े अच्छे से सर्व की गई थी। ऐसा विचार आने और ठंडाई के आगे शेयरिंग इज केयरिंग के कॉन्सेप्ट को ठुकराने के पीछे वजह बस ये थी कि जानना था कि ठंडाई पीने से वाकई खुमारी होती है, और जो सुना था कि जितनी ज्यादा ठंडाई पियो उतनी ही गुनूद की होती है। क्या ये सच है? 2-3 ग्लास ठंडाई के पीने के बाद लास्ट में बर्तन में ज्यादा मिक्सचर रह जाता है ना, उसको स्पेशली अपने लिए रखा गया। साथ ही गुजियों का सेवन जारी था कि ठंडाई पीने के बाद मीठा खाने से ज्यादा असर होता है। और साथ ही जारी था पापा के सामने बीच बीच में मुंह फुलाने का सिलसिला, क्योंकि पापा की वजह से ठंडाई शेयर की गई थी। फिर से मुआफी और टेंशन अलग ही थी कि ठंडाई का असर अब होगा भी कि नहीं, और इस चक्कर में सबसे ज्यादा ठंडाई मैंने पी। और ऐसा तो कुछ हो ही नहीं रहा था। जो सुना था कि जो खाना खा रहा है वो खाना खाता रहेगा, डांस कर रहे हैं तो डांस ही करते रहेंगे, और जो हंस रहे हैं वो हंसते ही रहेंगे। तो इस बात पर खूब हंसते हुए और होली के रंगों से खुद को भिगोते हुए मैं मम्मी, पापा, भाई से बार बार कहती कुछ तो हो ही नहीं रहा है। और बस फिर इतना याद है कि मैं ड्राइंग रूम में नीचे फर्श पर बैठी हूँ और मम्मी सामने खड़ी मुझे कह रही हैं कि घर की सारी सफाई हो गई है, उठो अब नहा लो। सब नहा लिए हैं, और मैंने अपना सिर ऊपर उठाया और माँ की तरफ देख हंसने लगी। फिर माँ ने कुछ कहा, फिर मैंने सेम रिएक्शन दिया, और तभी पीछे से पापा और भाई की आवाज़ें सुनाई दी कि लगता है अब असर हो गया है। जो इतनी मेहनत की गई ये जानने के लिए कि ठंडाई का असर होता है कि नहीं, तो कमाल की बात ये रही कि होली के रंग में मेहनत भी रंग लाई। उसके बाद पूरे दिन खूब सोया गया। अब अगली सुबह ऑफिस तो जाना ही था, चाहकर भी छुट्टी नहीं ली जा सकती थी, तो नींद के आगोश में ही ऑफिस पहुंचा गया। मैं हेड डाउन करके बैठी थी तो पल्लवी ने पूछा, क्या हुआ है तुम्हें, सब ठीक है? पल्लवी ने कुछ वक्त तक खूब अच्छी दोस्ती निभाई थी। आने वाले किस्सों में जिक्र जरूर होगा। तो बीते कल का पूरा किस्सा पल्लवी को बताया गया और मैडम ने तुरंत कहा, नींबू पानी पीने से सब ठीक हो जाएगा। तो अब नींबू कहाँ से लाएं? तो पल्लवी ने अपने दोस्त पहाड़ी को कॉल किया, जिनको जनरल शिफ्ट में आना था। हम मॉर्निंग शिफ्ट में थे। नींबू मंगाने पर नींबू ही लाए गए। पल्लवी से कुछ सवालों के बाद पहाड़ी ने कहा, मैं ही बना देता हूँ नींबू पानी। पल्लवी मुझे नींबू पानी दे गई और थोड़ी देर बाद वो मेरे डेस्क पर आया और कहा, पी लिया नींबू पानी? ठीक बना था? कैसा फील कर रही हो? आज घर पर ही रेस्ट करना चाहिए था, ऑफिस क्यों आई? एनीवेज, हैप्पी होली। थैंक यू, हैप्पी होली। दोस्ती, मोहब्बत और फिर एक दूसरे के लिए अनजान हो चुके तक के सफर में कितनी ही होली आई, लेकिन हमने कभी एक दूसरे को रंग नहीं लगाया। चाह तो खूब रही, और आज इस होली के अवसर पर दिल कुछ यूं बयां करता है इस जज्बात को, कितनी ही होली आई मुझे रंग न सकी, कितनी ही होली आई मुझे रंग न सकी, प्रियतम के रंग में
तो न जाने कब से रंग चुकी हूं मैं, पर प्रियतम संग होली के रंग न सकी। बीतते हर साल सोचती रही कि इस साल पक्का होली उसके आंगन में खेलूंगी, लेकिन इस फागुन भी फासला बरकरार है। पर न जाने क्यों उसके प्यार का रंग मुझ पर चढ़ता जा रहा है, ये पक्का और गहरा होता जा रहा है। और ये कैसा रोग जी को लगा लिया है मैंने, क्या कहूं, क्या वाकई प्रेम का रोग है ये। मिलन में फिर क्यों बाधा, झूठी जी प्रेम का रोग लगा हमें तो, कोई इसकी दवा जल्दी हो तो कहो। बुरी है ये बीमारी, झूठी जी लगी है दुनिया खानी। रंगी है कब से राधा, मिलन में फिर क्यों बाधा। मिलन की ख्वाहिश अब पूरी हो, और पूरी हो आपकी भी सभी ख्वाहिशें। रंग लीजिए खुद को होली के इन रंगों में। ये रंग जीवन में खुशियां लाते हैं। रंगों के पर्व होली की कुछ किस्से मेरे हिस्से टीम की तरफ से आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। कुछ किस्से मेरे हिस्से के सफर में आप भी जुड़िए ना हमारे साथ। सब्सक्राइब करें हमारा चैनल। कोई बात जज्बात शेयर करना चाहते हैं तो कमेंट करें और क्लिक करें बेल आइकन, ताकि आप रहें शामिल हर किस्से में।